नमस्कार दोस्तों मैं हूं सौरभ। आप देख रहे हैं सिंपल लर्निंग। दोस्तों आज आपके लिए बहुत ही अच्छा एप्लीकेशन लेकर आया हूं दोस्तों, जिसका नाम है बार्ट साउंड दोस्तों। तो चलिए दोस्तों आज हम देख लेते हैं इस एप्लीकेशन में काम कैसे होता है, कैसे साइनअप करना पड़ेगा दोस्तों। तो उससे पहले दोस्तों आपके पास मेरा एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, प्लीज़ मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लो। सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो के नीचे जो लाल सब्सक्राइब बटन आप देख रहे हैं उस पर आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद बेल आइकन आ जाएगा, बेल आइकन को भी दबा के लो, उससे आपको नोटिफिकेशन मिलता जाएगा जब भी कोई न्यू वीडियो मैं पोस्ट करूंगा तब भी दोस्तों। तो ऐप ओपन करने के बाद आपको दिखाता हूँ, देखिए। तो ऐप ओपन होने के बाद ऐसा इंटरफेस आ जाता है दोस्तों। तो नीचे जो न्यू हेयर साइन अप बटन हम देख रहे हैं उस पर आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आपका नेम, मोबाइल नंबर, रेफरल कोड और पासवर्ड एंड कन्फर्म पासवर्ड पूछा जाएगा। उस सब फिल करने के बाद आपको रजिस्टर बटन पर क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आपका अकाउंट क्रिएट हो जाएगा और आपको लॉगिन करना होगा। तो मेरा पहले से ही इस एप्लीकेशन में साइन अप किया है, तो मैं लॉगिन होने जाने के बाद आपको दिखाता हूँ। तो देखिए फ्रेंड, ऐप लॉगिन होने के बाद ऐसा इंटरफेस आ जाता है। इस एप्लीकेशन का लिंक और रेफर कोड मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा दोस्तों, तो वैसे आप डाउनलोड कर सकते हैं दोस्तों। तो देखिए, तो सिंपली आपको जाना है थ्री लाइन पर जाने के बाद आपको देखिए यहाँ पर बहुत सारे चीज़ मिल जाता है। देखिए फर्स्ट है होम टू टास्क, हाउ टू यूज़, तो इस ऐप को यूज़ कैसे करना है ये सब है इस पर। अर्निंग टर्म्स पर तो इसका जो और बहुत सारे एप्लीकेशन है दोस्तों इस कंपनी का, उस एप्लीकेशन से आप पैसा इस एप्लीकेशन से भेज सकते हो, उस एप्लीकेशन से इस एप्लीकेशन में ले सकते हो। तो बहुत ही अच्छा अच्छा फैसिलिटी है दोस्तों। तो देख लेते हैं इस एप्लीकेशन में इम्प्रेशन और इंस्टॉल और क्लिक कैसे कंप्लीट करते हैं दोस्तों। तो सिंपली आपको टुडे टास्क पे जाना है। जानने के बाद देखिए फर्स्ट ये जो बार्ट का टास्क था दोस्तों, तो ये मैं कंप्लीट कर लिया था। देखिए कंप्लीट कर लिया था। तो दूसरे करके आपको दिखाता हूँ, ये मैं करके आपको दिखाता हूँ, ये मैं कर लिया था। तो दूसरा करके आपको दिखाता हूँ। तो आपको क्लिक करना होगा। इस टास्क में मुझे 20 व्यूज और एक इंस्टॉल मिला है दोस्तों। तो इम्प्रेशन कैसे कंप्लीट करना है, इम्प्रेशन कंप्लीट करने के लिए नीचे जो गो बटन आप देख रहे हैं इस पर आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद देखिए, क्लिक करने के बाद ये जो टास्क पर जो आप पिक्चर देख रहे हैं, देखिए ये जो टास्क है, ये जो पिक है दोस्तों, ये पिक्चर आपको ढूंढना है यहाँ पर। तो देखिए ये जो पिक है और ये जो पिक है ये सेम है, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो यही तरह आपको इम्प्रेशन कंप्लीट करना है तो दोस्तों। तो और इंस्टॉल कैसे कंप्लीट करना है दोस्तों, इंस्टॉल कंप्लीट करने के लिए यही यही टाइमर चालू होगा। इसी फोटो पर क्लिक करने के बाद टाइमर चालू होगा और नीचे जो बैनर ऐड आप देख रहे हैं इस पर आपको नीचे जो ऊपर बैनर ऐड आपको दिख रहा है, इस बैनर ऐड पर आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आपको प्ले स्टोर पर लेकर जाएगा। प्ले स्टोर पर लेकर जाने के बाद आपको उस ऐप को इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद बैक चले आना है, आपका इंस्टॉल वाला टास्क पूरा हो जाएगा। ये तो बहुत ही अच्छा खासा अर्न हो जाता है इस एप्लीकेशन से। तो आप काम करिए दोस्तों, ये 100% रियल एप्लीकेशन है दोस्तों। तो आज अभी के लिए इतना ही दोस्तों। बाय बाय, गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद।